वीडियो का स्टार्ट करते हैं सही तरीके से। बहुत हंसी आने वाली इस वीडियो में, बहुत मस्त लगने वाला वीडियो, देखिएगा सही तरीके से। 13-14 एक और बार 14। अरे OTP है भाई। अच्छा, मेरा रास्ता बताते रहिएगा। नहीं हो क्या? हाँ जी। कहाँ से हो? चुपलौड़ा। हाँ? अरे भैया हमारी जगह का नाम है चुपलौड़ा। अच्छा, तुम्हारी गाड़ी है? नहीं भैया वो चाचा की, आज हमारा बर्थडे है ना, तो सोचे कुछ पैसा कमाना। अच्छा चलो, रुको रुको, यही रुको। बहुत मस्त लगने वाला है इस वीडियो में। हैं? हमारे चाचा है? हाँ भैया। इन्हीं की गाड़ी चला रहे हो? हाँ जी। अरे ये तो हमारे क्लाइंट है। मतलब बहुत मस्त लग रहा है वीडियो देखने। ब्रो भगाओ, तुम भी हमारे में शामिल हो।